क्या आप जानते हैं कि ऑस्ट्रिच, जिसे हम अक्सर एक शांत पक्षी समझते हैं, असल में दुनिया के सबसे खतरनाक पक्षियों में से एक है। हाँ, सही सुना आपने। ये बड़े दिखने वाले पक्षी ह्यूमन एंड एनिमल्स दोनों के लिए खतरनाक हो सकते हैं। ऑस्ट्रिच की स्पीड 70 km/h हो सकती है और इनकी हाइट 9 फीट है, जो इन्हें और भी डरावना बनाती है। लेकिन सबसे खतरनाक है इनके पैर। एक किक में ये किसी को भी गंभीर चोट पहुंचा सकते हैं। उनके नुकीले नाखून से मारना मतलब एक जानलेवा हमला। गुस्से में ऑस्ट्रिच हिंसक हो सकता है और अगर आपको इनसे सामना हो तो भागना मुश्किल हो जाएगा।